ये देखो सर, बाहर की वॉश बेसिन की टूटी है, ठीक है ना जी। लेडीज़ टॉयलेट के बाहर की वॉश बेसिन की टूटी है, आ रहा पानी, ये देखो। उसके बाद ये देखो जी, लेडीज़ टॉयलेट है ये। अब इसके अंदर जाके आपको दिखाता हूँ। ये देखो जी, ये अंदर के लेडीज़ टॉयलेट का टूटी है जी। ये देखो आ रहा है पानी प्रेशर में। उसके बाद ये टॉयलेट, लेडीज़ टॉयलेट का, ये देखो जी पानी आ रहा है।